दुनिया को अपने आगोश में ले चुकी कोरोना वायरस पर एक और नई रिसर्च सामने आई है। वैज्ञानिकों ने इस वायरस का एक नया आयाम ढूंढा है और वो है इसकी आवाज। खैर, बहुत से लोगों को ये मजाक लग सकता है। मजाक इसलिए भी क्योंकि वैज्ञानिकों ने न केवल आवाज दुनिया के सामने पेश की है, बल्कि इसे संगीत के रूप में बदल दिया है। जी हाँ, ठीक सुन रहे हैं आप। अब तक आपने कोरोना वायरस की तस्वीरें देखी हैं, अलग अलग तरह की तस्वीरें, कभी चीन के वैज्ञानिकों वाली तो कभी अमेरिका वाली। तो हाल ही में भारत की ओर से कोरोना की तस्वीरें जारी की गई थी। कोरोना का कोहराम है, लेकिन वैज्ञानिकों ने इस बीच वो कर दिखाया है जो कल्पना से बहुत दूर की कोड़ी है। कोई सोच भी नहीं सकता कि इसकी कोई आवाज भी हो सकती है। लेकिन उस कोरोना वायरस की आवाज जिसने करीब करीब पूरी दुनिया पर कहर बरपा रखा है, दुनिया के करीब 13 लाख लोगों को बीमार बना चुका है और करीब 70,000 लोगों की जान ले चुका है। वैज्ञानिकों ने उस कोरोना वायरस की आवाज दुनिया तक पहुंचा दी है। सिर्फ आवाज नहीं, बल्कि उन्होंने इसे संगीत में बदल दिया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वैज्ञानिकों ने यह कैसे किया। साथ ही कोरोना वायरस का वो संगीत भी सुनाएंगे जिसे वैज्ञानिकों ने तैयार किया है। वैज्ञानिकों ने कहां किया ये रिसर्च? कोरोना वायरस का ये संगीत अमेरिका के मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी MIT के वैज्ञानिक मार्कस जे व्यूलर की टीम ने तैयार किया है। MIT के प्रोफेसर और म्यूजिशियन मार्कस व्यूलर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल का इस्तेमाल कर नए प्रोटीन डिजाइन करते हैं, उन्हें आवाज में भी बदल देते हैं। व्यूलर के मुताबिक कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन ने भी उनका ध्यान खींचा और उन्होंने इस प्रोटीन का अध्ययन कर इससे 1 घंटे 49 मिनट और 48 सेकंड का म्यूजिक तैयार किया है। व्यूलर की रिसर्च टीम ने सोनिफिकेशन टेक्नोलॉजी के जरिए ये संगीत तैयार किया है। इसे बनाने में कोरोना वायरस की ऊपरी सतह पर मौजूद कंटीला प्रोटीन लेयर अमीनो एसिड से बना होता है। यही लेयर किसी व्यक्ति की कोशिकाओं को छेदता है और वायरस शरीर में प्रवेश कर जाता है। एमिनो एसिड्स का ये ढांचा DNA की तरह घुमावदार यानी हेलिकल होता है और जब इस ढांचे में कंपन होता है तो इसमें से आवाजें निकलती हैं। वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस के इस कंटीले प्रोटीन से मिले एमिनो एसिड के हेलिकल ढांचे को अलग अलग नोड पर रखा, जिससे ये संगीत निकला। यानी वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस की पूरी जेनेटिक इंफॉर्मेशन यानी जेनेटिक कोड्स को संगीत में बदल दिया है। बेहद जटिल क्यों है कोरोना वायरस? कोरोना वायरस यानी SARS-CoV-2 जैसा एक वायरस भले ही आंखों से दिखाई नहीं देता है, लेकिन फिर भी इसकी संरचना बहुत जटिल होती है। ये एक गोलाकार वायरस है जिसकी ऊपरी सतह पर कांटे जैसे स्पाइक प्रोटीन होते हैं जो आसानी से मानवीय कोशिकाओं से जुड़ जाते हैं और फिर उनके अंदर घुसकर उसके ही संसाधनों का इस्तेमाल कर अपने जैसे वायरस बनाने लगते हैं। ये कोशिका में इतने घुल मिल जाते हैं कि इनसे निपटने के लिए शरीर के इम्यून सिस्टम की एंटीबॉडी इन्हें पहचान नहीं पाती। इस वायरस का तोड़ निकालने के लिए शोधकर्ता इस वायरस की गहराई को समझने में जुटे हैं और इसके साथ ही उसके इलाज के लिए भी प्रयोग कर रहे हैं। कोरोना म्यूजिक पर वैज्ञानिकों ने क्या कहा? MIT के वैज्ञानिकों ने कहा है कि म्यूजिक के ऊपरी और निचले नोट से पता चलता है कि वायरस के प्रोटीन में एमिनो एसिड की संरचना कहाँ मजबूत और कहाँ कमजोर है, जिससे ये पता चलता है कि किस नोट में ये वायरस इंसान की कोशिकाओं को अटैक करता है। इससे ये भी पता चलता है कि इस वायरस के हमले को कैसे रोका जा सकता है। साइंस की भाषा में इसे मॉलिक्यूलर मॉडलिंग कहा जाता है। संगीत से वैज्ञानिकों को क्या हासिल होगा? MIT के वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस के इस संगीत को अपने डेटाबेस में डाला है, ये पता करने के लिए कि उनके डेटाबेस में पहले से मौजूद कोई प्रोटीन इस वायरस के प्रोटीन के साथ किस तरह रिएक्ट करता है। उनका कहना है कि डेटाबेस में मौजूद जो प्रोटीन इस वायरस के प्रोटीन को दबा देता है, उससे कोरोना वायरस को खत्म करने की दवाई बनाई जा सकती है। यानी वो प्रोटीन इस वायरस के लिए एंटीडोट का काम करेगा।
कोरोना वायरस के प्रोटीन के हेलिकल ढांचे से जो संगीत वैज्ञानिकों ने तैयार किया है उसमें बांसुरी, घंटी, स्ट्रिंग्स की आवाज सुनाई देती है। हर आवाज कंटीले प्रोटीन के अलग अलग रूप और नोट को बयान करती है। इसमें मुख्य रूप से जापानी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कोतो का इस्तेमाल किया गया है। किसी वायरस के संगीत के लिए किन वाद्य यंत्रों का इस्तेमाल करना है ये वैज्ञानिकों पर निर्भर करता है। ज्यादा कारगर क्यों है ध्वनि तकनीक? प्रोफेसर व्यूलर के मुताबिक वायरस और इसके स्पाइक प्रोटीन की पूरी जानकारी संगीत में बदलने से उसे समझने और उसका तोड़ निकालने के लिए अध्ययन में वैज्ञानिकों को आसानी हो सकती है, क्योंकि प्रोटीन की जानकारी को समझने में ध्वनि काम को आसान बना देती है। यही बात कोरोना के स्पाइक प्रोटीन पर भी लागू होती है। इससे वैज्ञानिक प्रोटीन का नए नजरिए से अध्ययन कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि दवाई और एंटीबॉडी प्रोटीन और वायरस के किस हिस्से में ज्यादा कारगर साबित हो सकती है, जिससे वायरस इंसानों पर असर करना बंद कर दे। व्यूलर का मानना है कि इंसानी दिमाग ध्वनि को ज्यादा जल्दी और अच्छे से समझ लेता है। वो ध्वनि की पिच, तीव्रता, मेलोडी, लय और ताल जैसे सिंपली आइडेंटिफाई कर सकता है। वो ध्वनि की पिच, तीव्रता, मेलोडी, लय और ताल के जरिए सिंपली आइडेंटिफिकेशन कर सकता है, बल्कि एक तस्वीर को देखने के लिए बहुत ही शक्तिशाली माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है, जो हम एक बार में देख ही नहीं सकते। इसलिए इस तकनीक का इस्तेमाल नए अच्छे प्रोटीन बनाने के प्रयोग में भी किया जाता है। वैसे हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस संगीत और इस खोज से जुड़े महत्वपूर्ण लिंक्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं।